अस्सलामुअलैकुम गाइस। ये बजरी तोते हैं मेरे, और इन्होंने अभी अंडे दिए हैं। और अंडे में से जो है वो फ़िलहाल अल्हम्दुलिल्लाह एक बच्चा निकल आया है। और ये देखें, अगर आपको क्लियर नज़र आ सके तो ये बच्चा तोता जो है वो अपने बच्चे को फ़ीड करवा रहा है इस वक्त। ये देखें किस तरह से जो है वो उसको माशाल्लाह दाना खिला रहा है। फ़बी आला ही रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। देखें कितना ज़बरदस्त व्यू है कि ये माशाल्लाह किस तरह से अपने बच्चे को जो है वो दाना खिला रही है अपने मुंह से। अभी एक दाना निकल आया है, ये मादी है और ये जो है वो नर है इसका। और ये थोड़ा सा डरा हुआ है कैमरे की वजह से। और ये जो है मादी है, मैं आपको और क्लोज करके दिखाऊं। ये देखें, ये एक अंडा जो कि छिलके जिसके पड़े हुए हैं, और ये जो है वो तोती अपने बच्चे को दाना खिला रही है।